हमारा पूरा गांव के 5000 किले डूब चुके हैं। जमींदार जमा परेशान है। हमारे मतलब यूं मान के चलो धान की, ज्वार की, बाजरा की, मतलब जितनी भी फसलें सारी खराब हो चुकी हैं और गांव के अंदर घरों में भी पानी घुसा हुआ है। अगर कोई भी समाधान नहीं हुआ जमींदार का तो भाई मामी तो रोड के ऊपर धरना देवांगे और सरकार तक मांग करांगे भाई ना मुआवजा मिल इनका समाधान करे भाई, नहीं तो जमींदार आत्महत्या की कोशिश करेगा। जब जमींदार मर गया तो फिर आगे सरकार आने का चांस नहीं है। सरकार आए आपके पास में बातचीत करे तो क्या समाधान? सरकार और धान ले रहे मेरे लिए कोई सरकार कोई नहीं आया। 100% जमींदार को मुआवजा मिलना चाहिए। इस फसल का जो वो 100% मुआवजा मिलना तो चाहिए। मुआवजा कितना होना चाहिए आपके? कम से कम 50,000 रुपये होना चाहिए एकड़ का।